हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल राहुल जैसी स्कूल पे। दोस्तों, 5 राज्यों में कोल्ड ड्रिफ्ट नामक कफ सिरप का यूज बैन कर दिया गया है। गौरतलब है कि मरने वाले बच्चों की संख्या लगभग 30 पहुंच गई है। चेन्नई में एक सरकारी टेस्ट रिपोर्ट में यह पुष्टि की गई है कि उसमें डाइइथाइल ग्लाइकोल की पुष्टि की गई है उस रिपोर्ट में। फ्रेंड्स, अगर एक्सपर्ट की माने तो 6 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए कफ सिरप की कोई आवश्यकता ही नहीं। इसी टॉपिक को डिटेल से समझने और पेरेंट्स को क्या क्या करने चाहिए, इसके लिए इस लेक्चर में हम 5-6 इम्पोर्टेंट जो अभी डाउट हैं, अभी क्वेश्चन जो सभी के मन में उठ रहे होंगे, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसी का विश्लेषण करेंगे। दोस्तों, यह जानकारी एम्स के जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं उनके द्वारा इंडियन एक्सप्रेस पेपर में जो साझा की गई है जानकारी, उसी को यूज करते हुए ये वीडियो बनाया गया है। तो हम देखते हैं कि आज वो प्रश्न जो इम्पोर्टेंट जो मैंने बोला 5-6 क्वेश्चन क्या क्या है, उसका डिटेल जानेंगे क्या है उसका। तो ये सब जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि कफ सिरप क्या चिल्ड्रन के लिए खतरनाक है, चिल्ड्रन को कब कफ सिरप देना चाहिए, इसका सही डोज क्या है, पेरेंट्स को क्या क्या सोचना चाहिए, क्या क्या करना चाहिए पेरेंट्स को, और कफ सिरप अगर नहीं दे रहे हैं तो दूसरा अल्टरनेटिव क्या है। तो एक एक करके इस क्वेश्चन का ये जो डाउट अभी हैं सभी के मन में आ रहे होंगे, उसका हम लोग आंसर जानेंगे। तो पहला, जैसा कि हमने बताया कि क्या कफ सिरप बच्चों के लिए खतरनाक है। डॉक्टर की माने तो जब तक ये कफ सिरप कंटामिनेटेड नहीं है या डेथ का कॉज नहीं हो सकता। दोस्तों, जनरल स्टोर पर पाए जाने वाले कफ सिरप और कोल्ड रिलेटेड मेडिसिन में एक केमिकल होता है जिसका नाम है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड। आप कोई भी कफ सिरप लेंगे तो उसमें अगर ये रहेगा तो ऊपर ही लिखा रहता है, जैसे पैरासीटामोल का कोई डोलो लीजिए उसमें लिखा रहेगा पैरासीटामोल। तो वो पाए जाते हैं जो कि हार्मफुल नहीं होते अगर इसको सही मात्रा में दिया जाए, और यह कफ को सप्रेस करने का काम करता है और ब्रेन में जो कफ का रिफ्लेक्स जाता है उसको रोकता है। तो ये केमिकल जो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड अगर सही मात्रा में है तो वो डेंजरस नहीं है, अगर ज़्यादा मात्रा में हो जाए तो वो फिर डेंजरस हो जाते हैं। दूसरा है कि बच्चों को कफ सिरप कब देना चाहिए। फ्रेंड्स, कफ सिरप 2 प्रकार के होते हैं। पहला, जो कफ को सप्रेस करता है, यह ड्राई कफ में यूज होता है, जो कि थोड़ा इरिटेटिंग या डिस्ट्रेस कंडीशन होता है ये ड्राई कफ का, उसमें एक कफ को सप्रेस करने के लिए जाता है। दूसरा टाइप का होता है डीकंजेशन के कंडीशन में, जैसे आपका बच्चे का नाक से पानी लगातार रनी नोज जिसको कहते हैं, सर्दी के कारण जो कफ पैदा होता है उसमें यूज होता है डीकंजेशन वाला। तो जनरली दोनों में से कोई भी बच्चों को नहीं देना चाहिए। अमेरिका में तो 4 साल से छोटे बच्चे को प्रिस्क्राइब किया ही नहीं जाता है कफ सिरप, लेकिन इंडिया में यह बात नहीं है। यहाँ प्रॉब्लम यह है कि हर छोटे मोटे दुकान गली मोहल्ले में आसानी से मिलता है। यह प्रैक्टिस गलत है, पेरेंट्स को इन बातों पर ध्यान रखना चाहिए। हम लोग भी देखते हैं कि मार के कभी किसी को सर्दी खांसी हुआ, लोकल स्टोर से जाके जो कि आसानी से लोग लेके बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बच्चों को भी दे देते हैं। तो ये प्रैक्टिस बहुत ही खतरनाक है, इससे बचना चाहिए और प्रॉपर डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लेना चाहिए। तीसरा है कि राइट डोज क्या है। तो इसका एक ही उत्तर है, पेरेंट्स को बिना डॉक्टर के सलाह के बच्चों को कफ सिरप नहीं देना चाहिए। ये नहीं कि गए लोकल दुकान से उठा के बच्चों को दे दिए। फिजिशियन को यह बच्चों का कंडीशन अलग होता है, बच्चों के एक्सपर्ट जो डॉक्टर होते हैं उनको पता रहता है कितना डोज देना चाहिए, लेकिन फिजिशियन को यह जानकारी नहीं होती है। तो इस चलते जब भी बच्चों को सर्दी खांसी हो तो बच्चों के एक्सपर्ट डॉक्टर से मिले, उनकी राय ले, फिर आगे बढ़े। खुद से डॉक्टर नहीं बनना है, किसी लोकल डॉक्टर से सहायता नहीं लेनी। सामान्यतः 0.5 से 1 ml पर वेट बॉडी वेट केजी रिकमेंड करता है डॉक्टर। बच्चों को दवा की डोज उस स्पून से देना चाहिए जो कि दवा के साथ आता है। बहुत सारे केस में देखा है कि
सिंपल जो स्पून घर में होता है उससे डोज दिया जाता है कि चलो ये 5 ml का ऐसे दे दो, नहीं, ऐसे प्रैक्टिस से बचना चाहिए। डॉक्टर के द्वारा जो रिकमेंड है उसी को फॉलो करते हुए एक दिन में 3 बार से ज़्यादा नहीं देना है। और दूसरा कि जो दवा के साथ आता है स्पून, उसी के थ्रू बच्चे को देना। अगर 5 ml बोलता है तो 5 ml उसी से मेजर करके देना है। ओवर डोजिंग नहीं करना है। ओवर डोजिंग के साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे हार्ट बीट तेज होना, उल्टी आना, चक्कर आना, और आगे चल के ये बच्चों में लत भी लग सकती है कफ सिरप लेने का। बहुत सारा केस आपने पढ़ा भी होगा। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पेरेंट्स करे तो करे क्या। तो उनके लिए डॉक्टर साहब ने जो बोला है एम्स के, उन्होंने बोला कि हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही कफ सिरप ले, हमेशा स्टैंडर्ड फार्मा कंपनी द्वारा बनाए और लेवल दवा ही लेना चाहिए, लोकल दवा नहीं लेना चाहिए। एक्सपायरी डेट हमेशा चेक करें। एक बोतल अगर एक बार ओपन हो जाता है तो उसको 10 से 15 दिन के बाद यूज नहीं करना चाहिए। ये नहीं कि आज ठीक हो गया रख लें फिर 1 महीना बाद देते हैं, ऐसा प्रैक्टिस बहुत ही गलत है। एक्सपर्ट ने यह भी कहा है कि कंटामिनेशन जो है सिर्फ कफ सिरप तक लिमिटेड नहीं है, यह पैरासीटामोल के केस में भी हो सकता है। तो कफ सिरप हो गया या कोई भी दवा, अगर बच्चे 4 साल से छोटे हैं, 2 साल से कम है तो देना ही नहीं है। डॉक्टर भी उम्मीद करता हूँ अच्छे डॉक्टर रिकमेंड नहीं करते हैं। अगर 2 से 4 साल तक भी देना भी है तो बच्चों, फिर से एक बार बोले, डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए। और सबसे लास्ट क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है, अदर कफ रिलीफ अल्टरनेटिव क्या है। तो फिर से डॉक्टर साहब ने रिपीट किया कि 2 साल के बच्चों को तो देना ही नहीं। दूसरा बात, बच्चों में ये होता है, खुद से क्षमता बच्चों में होती है, ये इम्यूनिटी होती है कि वो खुद से कफ और सर्ज रिलेटेड बीमारी पे कंट्रोल उनका इम्यूनिटी कर लेता है। और अगर इससे ना ठीक हो तो होम मेड रेमेडी करना चाहिए, जैसे स्टीम देना चाहिए, ह्यूमिडिटी एयर देना चाहिए, ह्यूमिडिफाई एयर देना चाहिए, घरेलू उपाय करना चाहिए। अगर नाक बंद हो जाए तो उस केस में नेसल ड्रॉप जो आता है नाक में डालने वाला ड्रॉप, वो देना चाहिए उसमें, क्योंकि कोई कंटामिनेशन नहीं होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी जानकारी लेकिन इम्पोर्टेंट जानकारी अच्छी लगी होगी। पेरेंट्स उम्मीद करता हूँ आगे चल के ये ध्यान रखें और बच्चों के ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ ना करें और खुद के ज़िंदगी के साथ भी खिलवाड़ ना करें। दवा हमेशा सोच समझ के और डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।